नमस्कार दोस्तों, अभी मैं आ गया हूँ। एक मार्केट है, मार्केट में भी रुका हूँ मैं। यहाँ पे अभी आके जस्ट खड़ा ही हुआ हूँ, आपको दिखाता हूँ। ये गाड़ी खड़ी की, यहाँ थोड़ा टायर और देखूँगा। और ये पीछे हनुमान भाई आ रहे हैं। यहीं पे थोड़ा दूध मिलता है गर्म, दूध पियेंगे, उसके बाद फिर आगे निकलेंगे। दिखाता हूँ, थोड़ा टायर और देख लेता हूँ, उसके बाद फिर चलूँगा आगे। टायर देख लो, टायर में गिट्टियाँ लग जाती है ना, टायर पंचर होने का चांस रहता है। देखते हैं। हनुमान जी आने वाले हैं, अभी आते हैं, कितना टाइम में आते हैं। टायर तो निकालना पड़ता है, नहीं तो ये टायर में क्या घुस जाती है ना, टायर पंचर कर देती है। ये हाईवे है, आगरा मुंबई हाईवे। इधर पूरा जंगल झाड़ी है, देख सकते हैं आप। इधर भी देखो, गिट्टी गिट्टी लगी है, टायरों में गिट्टियाँ बहुत लग जाती हैं। तो पंचर होने की परेशानी हो जाती है। हनुमान जी भी आए हुए हैं, तो देखते हैं कितने टाइम में आए। उनका फोन भी नहीं आया है। मार्केट है छोटा सा, चौकी भी है। हाँ, चलते हैं फिर से वापस गाड़ी में। अब वो आ जाएंगे हनुमान जी, फिर चलेंगे चाय पीने। ये देखो मार्केट है छोटा सा, ज़्यादा बड़ा मार्केट नहीं है। यहाँ थोड़ा, यहाँ देखो फल उल बिकता है यहाँ पे सामने। छोटा सा गांव खेड़ा का मार्केट है ये, बहुत बड़ा मार्केट नहीं है। इसे खड़ी कर लेते हैं, थोड़ा सी जगह है इसके लिए। यहाँ पे अभी यहाँ से अपने को जाना है 50 किलोमीटर और कसारा, वहाँ रुकेंगे। उसके बाद फिर वहाँ से निकलेंगे रात में 2 बजे, क्योंकि रात में मुंबई में ट्रैफिक बहुत रहती है, इसके लिए नहीं जाती। अभी देखो शाम को कितनी कारें चल रही हैं, शाम को भीड़ भाड़ ज़्यादा हो जाती है। ठीक है दोस्तों, फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। तब तक के लिए नमस्कार, राधे राधे। चैनल को दोस्तों थोड़ा सपोर्ट कीजिए, शेयर सब्सक्राइब और कमेंट करें। जो भी वीडियो में गलती हो कमेंट में बताएं। तब तक के लिए नमस्कार।